रियलमी मोबाइल में साउंड प्रॉब्लम को हम कैसे फिक्स करें। अगर आपके पास रियलमी का या फिर ओप्पो का स्मार्टफोन है, उसमें आपको साउंड प्रॉब्लम हो रही है, तो वो आप कैसे सही करेंगे इस वीडियो में कंप्लीट आपको मैं बताऊंगा। स्टेप बाय स्टेप आप करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में आना है और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना होगा, ठीक है। उसके बाद जैसे ही आप यहाँ सेटिंग में आएंगे तो यहाँ पे आपको देखना है एक ऑप्शन होता है साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर आप क्लिक करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे यदि आपका ये आप देख सकते हैं, ये वॉल्यूम के जो 3-4 ऑप्शन यहाँ शो हो रहे हैं, ये यहाँ पे आपके फुल हैं कि नहीं है, ठीक है, ये देखना है, ठीक है। ये देख सकते हैं, ठीक है। ये नोटिफिकेशन का होता है, ठीक है, ये अलार्म का होता है, ठीक है। उसके बाद मैं बताऊँगा आपको क्या करना है। नेक्स्ट यहाँ वॉल्यूम बटन फैक्शन, इस पर आप क्लिक करेंगे तो ये आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे अपना वॉल्यूम बटन यानी कि ये वाला जो बटन होता है यहाँ पे, ठीक है, ये वॉल्यूम वाला। तो इससे आप मीडिया या फिर यहाँ पे आप अपना वॉल्यूम चूज़ कर सकते हैं, ठीक है, रिंगटोन वॉल्यूम। तो आप यहाँ पे रिंगटोन वॉल्यूम को ही रखिए। उसके बाद डू नॉट डिस्टर्ब आपका यदि ऑन है तो इसे आप यहाँ से हटा दीजिए, जैसे कि मैंने यहाँ पे हटा दिया। उसके बाद यहाँ पे अपने रिंग को थोड़ा हाई वाली रिंग यहाँ यूज़ कीजिए जो ज़्यादा आवाज़ देती है, ठीक है। उसके बाद मोर साउंड पे यहाँ क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको देखना है आपका जो साउंड है यहाँ पे ऑन है कि नहीं है। ये टच साउंड भी आप ऑन करना चाहते हैं इसे भी कर सकते हैं, ये सेटिंग आपको ऑन कर लेनी होगी। नेक्स्ट आप यहाँ जाएंगे तो अदर सेटिंग पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ आप देख सकते हैं ये फर्स्ट वाला ऑप्शन यहाँ चूज़ कीजिए। उसके बाद आपको ये वाला ऑप्शन ऑन करना है, ठीक है। आप बैक जाएंगे, अगर आपका सब कुछ है फिर भी आवाज़ आपकी बढ़ नहीं रही है फ़ोन की, तो आपको क्या करना है, आप अपने फ़ोन का जो स्पीकर है उसमें देखना है डस्ट वगैरह तो नहीं है, तो उसे आप एक बार साफ़ कर लीजिए, ठीक है, माउथ वाले ब्रश से, ठीक है। साफ़ कर लेंगे थोड़ा इस तरीके से, पानी नहीं जाना चाहिए अंदर, और इसे थोड़ा इस तरीके से टेबल पे ठोक दीजिए तो इसकी जो डस्ट है निकल जाती है, ठीक है। और नेक्स्ट आपको क्या करना है, आपको सिंपल से एक एप्लीकेशन और डाउनलोड करनी है जिसमें आपको यहाँ लिखना होगा वॉल्यूम बूस्टर लिखना है। और ये एप्लीकेशन 3.6 MB की है। और ये आपको कैसे यूज़ करनी, कुछ नहीं, ये ओपन करनी है और इस लेंथ को आपको ऊपर वाली को हाई कर लेना होगा, ठीक है। नीचे वाली को आप, ऊपर वाली तो आपकी मेन होगी और नीचे वाली आप बढ़ाएंगे तो बूस्ट होगी, आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। तो काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है, इसे मैं भी कई बार यूज़ कर चुका हूँ। मेरे स्मार्टफोन में कहीं में आवाज़ बहुत कम आ रही थी, तो इसके लिए ये, अगर आपका पानी वगैरह में फ़ोन गिर गया है तब आपको ये प्रॉब्लम आ रही है, या ओल्ड स्मार्टफोन हो गया है, तो उसके लिए मैं एक नई वीडियो लेके आऊँगा, इसमें अगर कमेंट आप करेंगे तो। जय हिंद।